وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد قال الله تبارك وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح من تزكى صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد المبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد المبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد المبارك وسلم محترم بھائیو کل عنوان چلا تھا صالحین کی ہدایت کا انہیں ذکر تو اچھے کر رہے ہیں انشاءاللہ مراقبہ جم کے کر رہے ہیں لیکن کچھ چیزوں کا اہتمام نہیں کریں گے تو پھر یہ ذکر کرنے سے حاصل نہیں ہوگا نور جیسے آئے گا ظاہر رہے گا تو حضرت نے ہدایت دی تھی وہ پڑھ رہے تھے جیسے بندوق کی گولی نا بندوق میں رکھ کے ماریں گے تو ہاتھ ہی مر جائے گا مگر وہی بندوق کی گولی ہاتھ میں لیں گے آپ بکری کو ماریں گے مرغی کو ماریں گے تو بھی مریں بندوق میں سے گولی چلے گی تو اثر کرے گی تو یہ ذکر وغیرہ بھی اس کے ساتھ یہ ہدایات بھی ہیں ہدایات سب چھوڑ کے صرف ذکر کر رہے ہیں تو اب وقت ذکر ہی تھوڑے دن میں چھوٹ جائے گا دوسرے ذکر سے وہ نہیں بنے گی جو اللہ چاہتے ہیں تو کل جو چیزیں پڑھی جا چکی ہیں میں اس کو نمبر خالی اس کا بیان کر دیتا ہوں تاکہ نقشہ واضح ہو جائے تو حضرت نے بتایا تھا کہ جو بھی ہم وظائف کریں صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں بزرگ بننے کی یا کوئی اور دوسری نیت نہ ہو دوسری بات تھی ذکر ہمیشہ مراقبہ ذکر باوضو ہو کے کریں بلکہ عام اوقات میں بھی باوضو رہنے باوضو رہنے کی کوشش کریں تیسرا نقطہ تھا کہ ذوق و شوق کے ساتھ ایک کیفیت کے ساتھ لذت کے ساتھ اللہ کی محبت کی کیفیت پیدا کر کر دنیا سے بے ثباتی پیدا کر کے ہم ذکر کریں ایسی معمول پورا نہ کریں اور چوتھی چیز تھی کہ اس کے واسطے ذکر شروع کرنے سے پہلے تھوڑی دیر رک جائیں کیونکہ یہ دنیا کی بے ثباتی کیا ہے یہ دنیا ایسے باتیں سوچیں جس سے ذکر میں شوق پیدا ہو پانچویں چیز بتائی گئی تھی کہ جو انوار تجلیات ذکر کرنے والوں کو نظر آتی ہیں ان کو مقصود نہیں بنانا چاہیے مددگار تو ہے اس سے دلچسپی بڑھتی ہے مگر اس کے انتظار میں نہیں رہنا چاہیے وہ کوئی خاص چیز نہیں ہے بس شوق بڑھانے کے لیے چھٹی چیز تھی خوابوں کو بہت اہمیت مت دیں ذکر کرنے والے بہت ذکر تھوڑے دیر شروع کرتے اس خوابوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا تو اس کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہے اس کے بعد نمبر سات ہے کہ جس وقت کی جو مضمون دعا ہے اس کو پڑھنے کی عادت ڈالی ہے یاد کر کے اس سے وقوف قلبی یعنی ہر وقت دعاؤں میں ذکر کی صفت پیدا ہوتی ہے اس سے ہر وقت کی دعا یاد کرے اور نئی چیز بتائی گئی تھی کہ جس وقت کی جو سنت ہے کپڑے پہنتے وقت کیسے پہننا ہے کھانا کھاتے وقت کیسے کھانا ہے جس وقت کی جو سنت ہے اس کو انجام دیں گے تو اللہ کے محبوب بن جائیں گے اس وقت اللہ کے نبی کی رنگ میں رہیں گے تو اللہ کو پیار آ جائے گا دسویں چیز تھی حلال اور پاکیزہ چیز کھانا شرعاً حلال بھی رہنا ہو اس میں کوئی گندی چیز حرام چیز مکس نہیں رہنا یعنی پیسہ بھی حلال کا رہنا اور جو چیز کھا رہے ہیں وہ بھی اس میں کوئی غلط چیز اس میں نہیں رہنا رہے اس کے بعد بتایا گیا تھا کہ فرض نمازیں جو ہم ماشاء اللہ روزانہ اس کے لیے دو ڈھائی گھنٹے نکال ہی رہے تھے فرض نمازیں بہت اہتمام سے اچھی بنا کے پڑھنے کی کوشش کریں اور بارہویں بات بتائی گئی تھی تہجد کو پکڑ لیں تہجد لازم کر لیں اس راستے میں تہجد ضروری ہے اور تیرہویں بات آئی تھی یہ سب تو چیزیں وصول کرنے کی چیزیں تھیں ایک حلال کی بات آئی تھی اب یہ بچنے کی چیز جو ہے خطرے کی چیز ہے اس زمانے میں نظر کی حفاظت ہے ناجائز جو چیزیں دیکھنا ناجائز ہے اس سے ہم بچائیں اس لیے کہ کئی سال کی محنت ایک نظر سے بھی ضائع ہو سکتی ہے یہ 13 کل ہو گئے تھے اور ایک ہدایت ہے دل آزاری سے بچنا کسی کا دل نہیں توڑنا تو شرک کے بعد سب سے بڑا ظلم ہے وہ دیکھ ہم
हमारे निस्बत के रास्ते में, अहलुल्लाह के रास्ते में किसी का दिल तोड़ना शिर्क के बाद बड़ा गुनाह माना जाता है। दिल नहीं तोड़ना किसी, इससे बहुत खून हासिल होता है। किसी का दिल कभी ना तोड़ेगा। ये जो निस्बत मिली है ना, ये सिद्रे नक्शबंदिया का पूरा जो सिस्टम जो मिला है ख्वाजा नक्शबंद बुखारी को, उसके बारे में कई बातें मिलती हैं। उसमें एक है कि वो रात में एक मरतबा वो साइबेरिया की जो अंदर वेस्ट एशिया के उधर सर्दी बहुत पड़ती है, तो रात में वो तहज्जुद के लिए उठे, तहज्जुद पढ़ के जब लौटे फिर बिस्तर में अंदर घुसने के लिए, तो देखा उसमें बिल्ली सो रही है, बिल्ली घुस गई थी बीच में, बिल्ली घुस गई। अब इन्होंने सोचा कि अगर मैं फिर से सोऊंगा बिल्ली उठ के चली जाएगी, बिल्ली की नींद खराब हो जाएगी। सख्त सर्दी थी और वो गर्म जो चीज थी ओढ़ने की उसमें बिल्ली थी, तो बाकी पूरी रात को ठिठरते हुए सुबह उन्होंने खड़े की गुजार दिया कि बिल्ली को उठाना पसंद नहीं किया। इस पे अल्लाह तआला ने उनकी एक सिलसिले नक्शबंदिया खोला कि तुझे इतना ख्याल है तो हम भी रास्ता आसान करते हैं पहुँचने का। तो ये दिल आता है, किसी का दिल नहीं तोड़ना साहब, ये बहुत बहुत बड़ी चीज है। और एक है हमारी जिंदगी में जो भी मामला चल रहे होते हैं, घरेलू जिंदगी में हालात आते रहते हैं, उसको समझना ये अल्लाह की तरफ से है। इन्हें करा उन्हें करा, उसकी वजह से हो रहा है, इसकी वजह से हो रहा है, अल्लाह कर रहे हैं। जो भी कर रहे हैं मेरे साथ, जो भी हो रहा है अल्लाह कर रहे हैं। अब अल्लाह कर रहे हैं तो हर वक्त तवज्जो फिर अल्लाह ही को मनाने की तरफ। जब अल्लाह की तरफ से कोई हालत आ रही है तो बदलेगी अल्लाह के बदलने से, तो अल्लाह की तरफ हम मुतवज्जे रहें। नफा हो गया कभी कारोबार में तो अल्लाह कर रहे हैं समझे, नुकसान हो गया अल्लाह की तरफ से है समझे, रुजू अल्लाह की तरफ करें। सेहत की कैफियत है अल्लाह आप मुझे सेहत रखे हुए, बीमारी की कैफियत है अल्लाह की तरफ से बीमारी आई है, अब जाना तो अल्लाह से रुजू करना, नजर अल्लाह पे। आप ही लोगों के पास मत जाइए, जरा कारोबार नहीं चल रहा चले गए, आप लोगों की बता दिए रिश्ते कर दिए, आते नहीं रिश्ते होते होते चुप जा रहे, आ रहे देख रहे जा रहे, कोई कुछ करा दी, कोई कुछ करा दिए बिल्कुल ही निकाल दीजिए। ताबीदों पे आमिरों पे तवज्जो देने के बजाय हजरत सलमान एक काम करो कि रोजाना या रात को जो है रात को दुरूद शरीफ एक मरतबा पढ़ लेना, इस सूरह फातिहा आयतुल कुर्सी सब का और आखिर के चार फुल चार फुल पढ़ लो, इसको हिसार होते हैं ये सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का दायरा है आजकल, सिक्योरिटी के दायरे बना देना, चीफ मिनिस्टर आ रहा तो तीन दायरे चार दायरे है, बारिश आ रहा तो चार सिक्योरिटी के घेरे, तो ये सिक्योरिटी का घेरा है हिसार बोलते हैं इसको। रोजाना सुबह शाम एक मरतब कर ली खत्म, और कोई आम अपनी सबसे बड़े आम की कुछ करने की जरूरत नहीं, रोजाना सुबह शाम कर लेना अगर किसी को। और ये मुआफजात है ना हदीस जैसे हम सुबह में पढ़ रहे ना, औज़ु बिकलिमातिल्लाह ऐसी ऐसे पनाह मांगने की मुख्तलिफ जो है इबादतें हुजूर ने सिखाई, वो पढ़ लेना बस। तीन कुल पढ़ रहे ना, वो सहाबा उसी को इस्तेमाल करते थे अपनी इबादत के वास्ते। और एक आमिर साहब है बहुत मशहूर है, उनसे मैं पूछा तो बोले मेरे पास एक ही अमल है, सूरह फातिहा का अमल है, हर चीज को मैं वही करता हूँ, और सूरह फातिहा पर रोज पढ़ लेते हो गए। तो हजरत फरमा रहे हैं कि पानी पे दम करके पी लो, पीने का। और एक शक्ल क्या है कि हिसाब कर लेना अपना, ऐसा सर से अपने रौन खींच लेना। अब ये एक जरा ये पानी में फूकना तो वो हदीसों से साबित है, वो कर भी वो भी कर सकते हैं, पानी में पड़ के फूक के पी लेते क्या बुजुर्ग जो हाथ पे पड़ते हैं चार फिर बस ये हुजूर बताए ना उतना कर दिया बिंदास है ना, आता कौन देख लेंगे बोले अपन तो फायर प्रूफ लिबास पहन के कौन गोली मारता था अपने कोई जिन कुछ भी नहीं कर खामोखा परेशान है ना, कौन का है क्या है ये क्या हो रहा है क्या है, और अल्लाह ताला भी कर रहे होंगे हमारे दुआएं कबूल नहीं होते, काम होता है नहीं, क्या गुनाह करा कि ये भी अल्लाह
वैसे सुन ले के लोग कहीं जाए अल्लाह से बदगुमानी करके खामों का जिंदगी तबाह कर लेते। अल्लाह ताला को इतना सब आपके पीछे पड़ने की जरूरत नहीं है, इंतजाम ये तो इस खामों बैठे के बदगुमानी नहीं करना। अल्लाह से बदगुमानी करेंगे तो फिर सब चीजें उल्टी होती रहती है। अगर आपको ख्याल आ रहा कुछ गलती हो गई होंगी, रोज टेंशन में रहने के बजाय दो रकात पढ़ के अल्लाह ऐसे जो गलती हुई सोचना क्या गलती है माफी मांग लेना, खत्म, माफी हो जाती है दो मिनट में। उसके बाद फिर अब तो नहीं अल्लाह भी रहे होते समझ, अब फिर काम नहीं बन रहा तो तरीका है, दुनिया का सिस्टम है, मेहनत करना पड़ता है। तो ये सारी की नहीं, सब ये शक शुभ ये नहीं कर रहा होगा और कर रहा, ये सब छोड़ देना। ये जिन्नात का असर भी सब आम लोगों पे, उन लोगों पे ही होता है जो डरपोक बहुत रहते हैं, बदअकीदा रहते हैं, जो बहुत ज्यादा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहते हैं, उन पे असर नहीं होता। अब कोई जबरदस्त जादूगर वाला जादू कराए भी तो थोड़ा असर होता, दूसरों को बहुत होता है उनको थोड़ा होता, वो टेंशन नहीं पालना उसको। हमारे कितने बड़े बड़े अल्लाह वाले जो गुजरे हैं उन पे लोग जिंदगी भर जादू कराए, मतलब वो लोग जादू जादू बोल के सोचते थे नहीं, बढ़ते थे काम में लगे रहते थे, जो अपने को इलाज कराना है करा लिए, अपना जो पढ़ना है उसके बाद अपने काम में लगे रहना। पर आमिलों के पास बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा शक शुभे की जिंदगी मत गुजारने के लिए। नंबर 16 हिदायत दे रहे हैं, विलायत का ताल्लुक ईमान और तक्वा से है, और दोनों का ताल्लुक दिल से है, ईमान भी दिल में रहता तक्वा भी दिल को बनाना अपना। 17 नंबर, जिक्र के साथ मुजाहिदे नफ्स भी होना, जिक्र तो कर रहे हैं लेकिन अपने नफ्स से लड़ना जरूरी है आगे बढ़ने के लिए, नेक बनने के लिए, निस्बत हासिल होने के लिए मुजाहिदा जरूरी है। तो उसमें पहला मुजाहिदा है खाने में कमी रखना, किल्लत ताम, तो मजे मजे की चीजें, चिटोरी चीजें, नमकीन चीजें, स्पाइसी चीजें बोल के ये खाने का मिजाज नहीं बना, कभी खा लिया अलग बात, मिजाज इसका नहीं बनाना। जो गजा सादी हो और ताकत वाले मुफीद है वो गजा खाना, बहुत नहीं खाना, थोड़ी खाना, अच्छी खाना, थोड़ी खाएंगे अच्छी खाएंगे फ्रेश रहेंगे, कचरा खाएंगे खूब तो बीमार होंगे। तो खाना कम करने की कोशिश करना, तफरीहन चीजें नहीं खाना, तफरी के तौर पे जरूरत के टाइम पे खाना। दूसरी चीज शुरू में आगे बढ़ना है तो नींद कम रखे, ज्यादा नहीं सोना, जितना कम से कम नींद जरूरी है आपकी सेहत के लिए उतनी नींद। अभी यहां भी सो रहे लोग माशाल्लाह, कितनी मेहनत से आएंगे, कितनी मुसलसल से आएंगे, दबा के सो रहे थे तो काबू ही नहीं है नींद के ऊपर, मजबूर हो जा रहे नींद के सामने, ऐसे भी क्या होंगे, नींद पर काबू रहना। किल्लत हमारे जो हजरत के मुर्शिद आलम थे ना, हमारे पीर साहब के, उन्होंने 3 मिनट की भी नींद लेते थे, 24 घंटे में 3 मिनट की नींद, बाकी काम मसरूफ किया। तो नींद कम लेकर भी काम करने के तरीके है, बहुत ज्यादा सोने जरूरी नहीं है, मुड़ाते हुए ज्यादा जो लोग करते हैं उनको नींद की जरूरत नहीं रहती ज्यादा, बहरहाल ये नींद की भी गुलामी नहीं रहना चाहिए। तो उसमें क्या है, सोने में रात में जल्दी सोना, देखो दीनी जिंदगी गुजारने के लिए वहां से ही असल कुंजी वहां है, रात में जल्दी सोना, रात में जल्दी सोएंगे तो सुबह में तहज्जुद होगी, अल्लाह से रुजू होगा तो बाकी पूरा दिन बरकत के साथ गुजरेगा। रात में देर से सोएंगे, फजर की अगर नमाज चली गई तो शैतान जो है अच्छा मुंह में पेशाब करता है, अंदर शैतान घुसा देता नौजर, और पीछे हमारी धूम के पीछे झंडा लगा देता, हमें बस कोरटे वगैरह में मुहर्रम के शेरा निकलते, मुहर्रम में वो शेर का जो है पुलिया डाल के निकलते हैं, उनके पीछे घूम रहे थे लकड़ी पकड़ के भी आदमी चलता रहता। तो ये जितने भी फजर की रात में देर से सोए, फजर तो कई समझो मोहरम का शेर नहीं शैतान का शेर हो, शैतान पीछे झंडा लगाया था दिन भर, हाँ मेरा ये, और दिन भर वो मोहरम शेर के साथ नाचते रहता नौसत के साथ। तो रात में देर से सोना सारी जो है तरतीब बिगाड़ देता, दीनी तरतीब क्या ही नहीं सकता। सुबह का जो कीमती वक्त है जो बहुत बरकत वाला है, सुबह में कम वक्त में बहुत काम होता, वो सब नीचे पर हो जाए। तो रात को जल्दी सोकर तहज्जुद में उठेंगे तो इसमें बदल, साइंस वाले पुकार रहे पूरा जो पूरा हाजमे सिस्टम शुगर ये सब बीमारियां जो हो रही हैं, तो पूरी बीमारियों की बुनियाद मेदे से है बेसिकली, हाजमे का निजाम खराब होने से है।
हाजिमे का जो निजाम है ये सूरज के तुलू गुरूप से उसका लिंक है। सूरज जो है जैसे ही गुरूप हो जाता है तो हमारा हाजिम जिस मेदे का सिस्टम स्लो हो जाता है, सूरज से उसका लिंक है। इस वजह से सूरज डूबते ही खाना खाना चाहिए होता है, बहुत रिसर्च वाला होता है, सूरज डूबते ही खाना चाहिए और फिर खाने और सोने के बीच में लंबा वक्त चाहिए, 2-4 घंटे होता है, फौरन खाना और फिर फौरन सो जाए आदमी, फिर तो पूरे जिस्म को आराम मिलता है। और जो हुजूर का जिक्र है 3 बजे से उठ जाने का वक्त आ जाता होता है, मेरे का सिद्धि जिस समय 3 बजे मेरा फारिग कर देता, रात में पूरा हम आराम से सोए हुए हो, अच्छा फास कर फासिस करके जो ताकत जिस्म को देना दे के तहज्जुद का वक्त जरूरत से फारिग होने का, जरूरत से फारिग होके फिर आप जो अमल किए तो पूरी सेहत अच्छी रहती है बताते हैं। तो जल्दी सोना, देर से सोने से पूरा सिस्टम मैदे का निजाम खराब, पूरी सेहत की बुनियाद खत्म हो जाती है, अंदर के बहुत मुदाफात खत्म हो जाती है, अल्लाह ताला तौफीक। तो इसमें बदन को राहत भी है और सुन्नत का हुजूर ने फरमाया तहज्जुद पढ़ो सेहतमंद बन जाओ, तहज्जुद के वक्त जागे रहने का वक्त है उससे सेहत बनती है, तो सेहत भी बनेगी और सुन्नत भी। और किल्लत कलाम, बातें कम करना, ये दौर तो ऐसा है, हुजूर ने फरमाया दौर आएगा कि सुन कर टक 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 करते रहेंगे, ये दौर बहुत ज्यादा बातों का दौर आ गया है, तो बातें जो है उससे बचने की कोशिश करना, सुलूक वाले कम से कम बात, मन समाता ना जा, जो चुप रहा ना जा पागल, जो बात किया तो खाली बात होती है, उसमें या तो झूठ रहती है या तो गीबत रहती है या दिखावा रहता है या गफलत की बातें रहती है या मजाक रहता, जब भी बात होगी कुछ ना कुछ गुनाह रहता उसमें, अपनी बात को गुनाह से बचाना आसान नहीं है, तो चुप रहे और करे तो दीन की बात करे। और लोगों से इख्तिलात भी बहुत ज्यादा नहीं है, खासतौर पे जब हम जिक्र वाले बनना चाह रहे हैं, सुलूक में तवज्जो इल्लाह बनाना चाह रहे हैं, तो लोगों से ताल्लुकात कम रहेंगे तो ही बनेगा मिजाज, कम से कम सुलूक जब तक आप तवज्जो इल्लाह ना बने, ज्यादा लोगों में मिलना जुलना ना रहे तो अच्छा है, अच्छा तवज्जो इल्लाह बन जाए तो फिर अब आप 1000 आदमी से मिलेंगे भी तो तवज्जो आपकी हटेगी, अभी आप अंदर से बने ही नहीं, आप तवज्जो इधर उधर बिखरेंगे तो फिर अमल की ताकत नहीं है। इसलिए इख्तिलात कम से कम लोगों से, अलबत्त आप दीन के नाम से, जैसे हमारे पास दीन दूरी सिस्टम है, तो दीन के नाम पे आप जितनी देर में बैठेंगे ना तो ताल्लुक वाला बढ़ता है, उसमें बैठ के हंसते रहते भी ताल्लुक वाला बढ़ता है उसमें, क्योंकि वहाँ रिश्ता अल्लाह का है, बैठ कर अल्लाह उसे मोहब्बत दिलाई बढ़ती है, मगर वहाँ भी बैठ के गफलत की बातें नहीं करना है, तो वो ताल्लुक जो अल्लाह के लिए दीन की बात करने के लिए जा रहे हैं, दीन सीखने के लिए बैठ रहे हैं, अल्लाह के लिए मिल रहे हैं, तो उससे ईमान बढ़ेगा, उससे वो भी अमल है, वो खाली नहीं हो। लेकिन जो है गफलत की महफिल है दोस्तियों को बहुत छोटा जरूरी है। अब ये ऐसा है खान, अगर हम मिला मुलाकात हम कम करेंगे और गुफ्तगू कम करेंगे तो इससे कुछ सेहत में तो फर्क पड़ने का नहीं है, अच्छी होती है, खाना बहुत ज्यादा कम किए तो गड़बड़ हो सकती है, मगर इसको तो जितना चाहे कम कर सकते हैं, गुफ्तगु कम लोगों से, मेलजोल कम। लायानी चीजें छोड़ देने से क्या होता है, ज्यादा मुलाकातें, ज्यादा बातें, ज्यादा आराम, तो हमारी जिंदगी में जो जरूरियात है, जिम्मेदारियां हैं, उसको अदा करने के लिए वक्त मिलता, जिम्मेदारियां कम है, बहुत जिम्मेदारियां करने पड़े जो हम पे जो लाजिम है। 18 नंबर हजरत ने बताया, अब जो लोग जिक्र शुरू कर देते हैं जिक्र मुराद का हुआ, तो दो कैफियत आते रहती, कभी कब्ज कभी बस्त, कभी जिक्र में दिल लगता है कभी नहीं लगता, कुछ भी मजा नहीं आता, एकदम बिजार की। और ऐसी कैफियत होती है कि सालिक पे मायूसी तारी जाती है, नहीं हो सकता भाई मेरे से, जिक्र में बिल्कुल दिल नहीं लगता, तो इसको बोलते हैं कब्ज। ऐसे वक्त में क्या करते हैं, बत्ती लोग सबक को छोड़ देते हैं कि भाई दिल 1 से 2 दिन नहीं लगा तो छोड़ देते, आमतौर पर वहीं जाके फेल हो जाते, जबकि इस रास्ते में ये कब्ज होना जरूरी है, आता ही है, एक जैसे रात के बाद दिन, दिन के बाद रात है ना, ये बदले वगैरह दुनिया चलती नहीं,
ऐसे ही जिक्र की दुनिया में भी कैफियत बदलती रहती है। अब वो चीज होने वाली है तो हम उसको समझ के रहना चाहिए, उससे निपटने का तरीका मालूम होना चाहिए। तो छोड़ देते हैं, अक्सर लोग जरा कर्ज की कैफियत चंद दिन ताजी रही बस मायूस हो जाते हैं, मेरा रास्ता नहीं है, मुझसे हो नहीं पाएगा। तो बदल होके असबाब को छोड़ना नहीं चाहिए उन दिनों में जब जिक्र में बिल्कुल दिल नहीं लग रहा है। इस्तग़फ़ार ज़रा करना, अल्लाह से माफ़ी मांगो, इस्तग़फ़ार की कसरत करें और हो सके तो शेख की सोहबत में जाएं, अगर शेख के पास मौका है जाके थोड़ा वक्त गुजारें, या फिर अपने पीर भाई है अच्छे जिक्र वाले हैं अपने शहर में उनके पास जाके बैठे जो जिक्र वाले हैं, तो शेख की सोहबत में जाएं। मगर मामूलात की पाबंदी को ना छोड़े, जिन दिनों में दिल नहीं लग रहा है, बहुत बोझ महसूस हो रहा, उन दिनों में भी मामूलात जरूर रखते रहे। इससे जो है आपके अंदर इस्तेफामत है, दो हालतें अल्लाह इसलिए डालते हैं कि बंदा अच्छा पक्का हो जाए, तो इस्तेफामत पैदा होती। और जिन दिनों में जिक्र में दिल नहीं लग रहा होता है उन दिनों में सवाब बहुत ज्यादा मिलता है, इसलिए उसमें अंदर तकलीफ उठाना पड़ता है तो सवाब पड़ जाता है। अब बस बोलते हैं कब्ज के अपोजिट, कब्ज के माने पकड़ने को कब्ज बोलते हैं। पेट में भी जब इस्तेजा नहीं होता पकड़ लेता तो उसको भी कब्ज बोलते हैं। तो जब दिल नहीं लग रहा है भोजन तभी तो कब्ज है, और एक बस्त, और बस्त के माने खोल देंगे बासी तू आई हाथ फैला देंगे फ्री कर देंगे, तो बस्त की कैफियत होती है। उसमें क्या है मजा आता रहता है, जिक्र अच्छा लगता है, नमाज अच्छी लगती है, दिल लगता रहता है, अच्छी कैफियत मालूम होती है। एक वज की कैफियत, एक मस्ती की कैफियत, एक मजे की कैफियत, एक जज्ब कशिश की कैफियत, एक शौक की कैफियत, हुजूरी में इजाफा, अल्लाह की तरफ ध्यान रख रहा है, तवज्जो रही अल्लाह की तरफ, तो ये अल्लाह का इनाम है, तो बस चल रहा है, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। लेकिन नाज ना करेंगे वो मैं तो बहुत अच्छा होती तरक्की हो रही होती जारों में आ गए लोग आ गए खालिश होकर रहते, इस तरह नाज ना करे अल्लाह का शुक्र ना करे और आजिजी उसको बरकरार रखे। अब ये शुरू में नए नए लोगों को पैसा होता है, थोड़े दिन मुराकबा शुरू करते ही लोगों का फोन आता मुझे, बहुत सारे लोगों का आता, थोड़े दिन मुराकबा करते मैं होता कि लोग भाइयों को देखो तो गुस्सा आ रहा, घर वालों को देखो तो गुस्सा आ रहा, कुछ भी नहीं करते रहते, लोगों के अमल काम नजर आते रहते, बदगुमानी शुरू हो जाती, ये नफ्स ऐसा छोटा जर फला है, छोटे बच्चे को थोड़ा मिलते पकड़ता नहीं वैसा है हमारा नफ, थोड़ा जिक्र होते बेकार बोलकर सोचना शुरू करता है, तो बोलना चाहे तेरा कमी ना बने उन्होंने खराब है नहीं बात करते सब तू खराब है। तो ये होता है कि जरा अच्छा होते मैं भी कुछ छू बोल के आया था, मैं कुछ छू बोलते दूसरे खराब मना आने लगते हो उसके लगा उसके लगा, तो अपनी कमी हो बहुत इब्तदाई स्टेज हो बिल्कुल ही बचपन ही हरकत है, दूसरों को कभी भी अपने से कमतर नहीं समझना। जब हालत अच्छी चल रही है मजा आ रहा है अच्छा इबादत हो रही है तो उतनी आजिज़ी बढ़ जाना, ये अल्लाह आपकी नेमत है। और उन्हीं से बात देखिए सुलूक की मेहनत से मकसद क्या है, शरीयत और सुन्नत पर इस्तेकामत आ रही है क्या, ये देखो आप जिक्र मुराकबे जो कर रहे हैं सुलूक की मेहनत, तो शरीयत की पाबंदी सुन्नतों की पाबंदी अच्छा जम के चल रही है, तो ये हुआ नतीजा भी आपका जो चाह रहे हो हासिल हो, समझना कि हमारी मेहनत हासिल हो रही है, वरना ये वज्द हाल अच्छे अच्छे ख्वाब मस्त कैफियत ये रंग वो नूर वो दिखना ये उड़ान मकसूद नहीं है, रास्ते मिले तो ठीक है नहीं मिले तो कोई बात नहीं, वो तरक्की है ही नहीं उसमें मकसूद नहीं है, बेमाने वज तो बहुत अच्छा है खावा अच्छे दिख रहे हैं मगर उसी दिन की नमाज छूट गई, अब बड़ा काम करके फजर ना क्या फर्क है, शरीयत की पाबंदी असल है। ये 19 हिदायत हजरत ने लिखी है उसको पढ़ के हम अमल करना है, और एक जो है मदारिज सुलूक के शुरू में भी हजरत ने हिदायत लिखी हैं उनका भी हमको ख्याल रखना चाहिए। एक तो ये गुनाह नहीं करने का पहले से इरादा कर चलना है, रास्ते में पहले से इरादा कर लेना कि गुनाह तो नहीं करना है, हो जाए बात है, बिना इरादा गुनाह का भी नुकसान होगा इसमें।
दूसरी चीज क्या है, खास अहमियत है झूठ नहीं बोलने की रास्ते में आगे बढ़ना, झूठ छोड़ देना। झूठ सारे गुनाहों को खींच के लाने वाला है जिंदगी में। झूठ के बारे में बहुत आदि में कुरान में बहुत सख्ती है, झूठ से पूरी शख्सियत पर्सनैलिटी की बेस खत्म हो जाती है। कुछ छुटा है झूठ नहीं बोलना। ये अरब जो लोग थे अबू जहल वगैरह इतनी खराबियां थे, मतलब झूठ नहीं बोलते थे, कुछ भी हो जाए झूठ नहीं बोलते। झूठ से बचना, सिद्ध के मकाल होते हैं तसव्वुफ में, सिद्ध के मकाल अकले हलाल, बात सच्ची रहे जुबान और खाना हलाल करे, ये बहुत जरूरी है इसके अंदर। हजरत ने बहुत सच्ची ने समझाई, मैं खाली उन्वान बोल रहा हूँ बस तो मैं नहीं लिया। और जो झूठ छोड़ देना वो मुस्तजाब दावत हो जाता है, अल्लाह उसकी दुआएं फिर रद्द नहीं करते झूठ नहीं बोलने वाले। गीबत उसके बाद ये लाइन में गीबत बोलते थे, जरा कुछ जिक्र हो रहा कुछ आगे बढ़ रहे होते, जब सोसाइटी में तबसरा करने के हकदार होते तो थोड़ा क्या आप जहाँ नमाज पढ़ लिए जरा जमात में जाके आए या कुछ कोई मतलब आपका है लोग कैसे है कैसे शुरू हो जाता गीबत, लोगों के आयब देखना बोलना, किसी के आयब में गियाब में ऐसी बात उसके बारे में बोलना कि वो मौजूद होता तो उसको अच्छी नहीं लगती है गीबत। ये जिना से भी बदतर है इस्लाम में, हम लोग जिना को तो कितना बुरा समझते हैं हम लोग। अगर चार आदमी में पूछे भाई क्या दस आदमी कौन कौन जिना करे हो तो एक जिना वाला नहीं करता, मगर गीबत करने वाले पूरे नहीं करते। हालांकि जिना जिना से भी बदतर है गीबत। शेखुल ईमान बैहकी की रिवायत है, अल-गीबत अशद्द मिन अज़-ज़िना। कोई हमारे सामने दूसरा किसी की गीबत कर रहा है तो फौरन उसके अंदर तारीफ बोलना, तारीफ करना, खराबी होते हैं उनके अंदर ये अच्छा ही माशाल्लाह, जो अच्छा ही हो तारीफ करना करता और बोल देना भाई हमारे सामने एक काम करेंगे अपन, कभी भी थर्ड पर्सन की बात नहीं करेंगे अपन, तुम्हारी तो ना मेरी तो ना, थर्ड पर्सन की बात खत्म कर देना, सदा ही कर देना बस आदमी। गीबत बहुत खतरनाक चीज है, सोच के गुनाह से बचना, अमल का गुनाह अलग है सोच का, कुछ भी बुरा ख्याल आया था उसको प्रोसेस कर लेते बैठे वो उनकी गुजर गई नजर पड़ गई अब बैठ के सोच जाना ऐसी है वैसी है, उसको प्रोसेस कर रहे उसको सोच को, कोई पुरानी गलती किए थे और उसको सोच लेते बड़े मजे ले रहे अब छुट गया और पुराना होगा बैठ के मजे ले रहे। तो कोई भी बुरा ख्याल चाहे बेहद से मुतालिक हो बदगुमानी से मुतालिक हो, कोई भी बुरा ख्याल बुरे ख्याल में नहीं रहना, साफ रखना अपने जहन को पाकसा उसको रखे। उसके बाद है पेट के गुना, जो हलाल हराम की बात आई है, और हाथ पांव के जो आजा हैं उनको भी गुनाह से बचाना है। तो जब तक गुनाहों से नहीं बचाएंगे उस वक्त तक ये तसव्वुफ में आगे नहीं बढ़ सकते, हो गया तो तौबा कर लेना। उसके वास्ते हजरत जो है मिसाल दिए हैं, ये एसी की मिसाल दी है, एसी खराब हो गया मैकेनिक आया तो क्या करता, पहले उसके अंदर वैक्यूम बनाता यानी खला पैदा करता, उसमें अच्छी तरह खला अच्छी तरह पैदा करके उसके अंदर वो गैस डालता है जिससे पूरा वो खाली होता है। तो वो खला पैदा करने के वास्ते बड़ी मेहनत होती है कि कहीं जरा भी लीकेज हो, कई कई बार चेक करते हैं उसको कि कहीं बारीक से बारीक भी लीकेज कहीं हवा आ रही क्या उसमें, जरी भी हवा आएगी तो फिर उसमें वो गैस जाएगी नहीं और वो ठंडा नहीं करेगा ऐसी। तो ये जिक्र वाले की जिंदगी में भी हमेशा जरा भी गुनाह नहीं जाना अंदर, गुनाह से बचाने की कोशिश करेंगे अपने आप को तो जिक्र का जब फायदा होगा। तो ये चीजें हिदायत हजरत ने जो है